अलार्म सिस्टम। इसमें हमें ये हेल्प होगी कि हम जैसे अर्थक्वेक आएगा जो सेंसर है वो एब्जॉर्ब करेगा वाइब्रेशन और हमें अलर्ट करेगा और हम अपनी लाइफ जा सकते हैं और बाकी सबको भी अलर्ट कर सकते हैं। ये फ़ोन आगे जाके फ़ोन से भी कनेक्ट होगा, फ़ोन पे भी SMS से वार्निंग दे सकते हैं। इसको बनाने के लिए मटेरियल है Arduino वो कंट्रोल करेगा सिस्टम को, वाइब्रेशन सेंसर, बजर जो साउंड देगा, LED प्रोवाइड्स लाइट, जंपर वायर्स कनेक्शन में हेल्प करेंगी, ब्रेडबोर्ड फॉर सर्किट, पावर सप्लाई वो रन करेगा सिस्टम। ये जल्दी से हमें वॉर्न कर पाएगा और ये लो कॉस्ट में होगा और ये स्कूल, होम और ऑफिस में भी हम इसको लगा सकते हैं। इसके लिए हमें पहले सेंसर, जो ये सेंसर होगा वो अर्थक्वेक अलर्ट सेंड करेगा और इससे वो सिटी में इन्फॉर्म करेगा वो अर्थक्वेक आने वाला। जो इंडिया में नॉर्दर्न रीजन है उसमें अर्थक्वेक ज़्यादा आने के चांसेस रहते हैं। दिस इज स्ट्रॉन्ग, ये लो कॉस्ट है और अलर्ट करेगा जिससे हमारी बहुत मदद हो सकती है क्योंकि इसकी वजह से बहुत सारी सिटी डिस्ट्रॉय होती है।